नमस्कार दोस्तों, मैं रवि। आप देख रहे हैं टेक रवि गुरु चैनल को। अगर आपने दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, मैं जो आज आपके लिए टॉपिक लेकर आया हूँ बहुत ही अच्छा टॉपिक है। कंप्यूटर पार्ट के बारे में बताना चाहता हूँ। कंप्यूटर में कौन कौन से पार्ट होते हैं और कौन कौन से पार्ट का क्या वर्क होता है, मैं उसके बारे में आपको प्रॉपरली वे मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो दोस्तों, वीडियो हमारा जो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा क्योंकि कंप्यूटर के बहुत सारे पार्ट्स हैं और हर पार्ट का अलग अलग वर्क है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में मैं कुछ ऐसी जानकारी आपको प्रोवाइड कराऊंगा जो आपके लिए बहुत भी यूज़फुल है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। कंप्यूटर पार्ट्स की बात कर लेते हैं। कंप्यूटर में कई सारे ऐसे पार्ट होते हैं और हर पार्ट का काम अलग अलग होता है। जैसे आप यहाँ पे देख ले, कैबिनेट है, आप यहाँ पे कीबोर्ड, माउस है, इंटरफेस है, हार्ड डिस्क है, सारे कंप्यूटर के पार्ट्स हैं। अब मैं कंप्यूटर के जो पार्ट्स हैं, पार्ट के बारे में एक पार्ट का अलग अलग वर्किंग मैं आपको प्रॉपर वे में समझा देता हूँ। हार्डवेयर की बात कर लेते हैं, जो फिजिकली पार्ट जो हमारे कंप्यूटर के अंदर इनसाइड होते हैं, जो जैसे आपका प्रोसेसर, मेमोरी, इनपुट आउटपुट डिवाइस हो गए, डिस्क हो गया, मॉडेम हो गए, हमारे कंप्यूटर के हार्डवेयर पार्ट है। अब सीपीयू की बात कर लेते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। प्रोसेसर की बात कर लेते हैं, प्रोसेसर का हमारा क्या वर्क रहता है, मैंने यहाँ पे एक मेंशन कर दिया। एक प्रकार से प्रोसेसर होता है, एक चिप होता है जो मदरबोर्ड पे इंसर्ट होता है। ये जितने भी आप फंक्शन वर्क करते हैं, इनपुट आउटपुट स्टोरेज करते हैं, उसको ये मैनेज करने का काम प्रोसेसर का ही होता है। कंप्यूटर केस की बात कर लेते हैं। कंप्यूटर केस वो होता है जिसके अंदर हमारे सारे हार्डवेयर कंपोनेंट इंसर्ट होते हैं, उसे कंप्यूटर केस बोलते हैं। अब कंप्यूटर केस के आपको फ्रंट आपकी वे की मैं फोटो दिखाना चाहता हूँ। क्या कंप्यूटर फ्रंट में होता है, पावर स्विच होता है आपका, 5.2 ड्राइव वॉइस होता है, फ्लॉपी ड्राइव होता है आपका, फ्रंट यूएसबी पोर्ट होता है, वोल्ट इन द हैंडल होता है जो आसानी से आप कैरी कर सकते हैं। अब मैं इनसाइड कंप्यूटर केस की मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। फ्लॉपी पावर सप्लाई होता है और 5.2 ड्राइव वॉइस होता है, एक्सटर्नल स्लॉट होते हैं, सारे स्लॉट वगैरह अवेलेबल होते हैं इनसाइड के साइड में। अब मैं मॉनिटर के बारे में बात कर लेता हूँ। मॉनिटर आखिर क्या है, मॉनिटर का क्या क्या वर्क रहता है हमारे सिस्टम में। मॉनिटर की बात कर लेता हूँ। ये देखिए, एक डिस्प्ले होता है, एक प्रकार का स्क्रीन होता है जो हमें इन्फॉर्मेशन होती है, जो हमें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, मॉनिटर ही प्रोवाइड करता है। ये एक स्क्रीन होती है। अब मैं वीडियो कार्ड की बात कर लेता हूँ। वीडियो कार्ड का क्या वर्क है कंप्यूटर में। एक वीडियो कार्ड एक वीडियो कार्ड होता है जो हमारे सिस्टम को मॉनिटर करता है, जो मदरबोर्ड से अटैच होता है। ठीक है, वीडियो कार्ड का एक न से इन्फॉर्मेशन वगैरह जो होती है वो मॉनिटर को प्रोवाइड करना, जो स्क्रीन को प्रोवाइड करना, वीडियो कार्ड का ही काम होता है। अब हम कीबोर्ड की बात कर लेते हैं। कीबोर्ड का क्या वर्क है। यूज्ड इंटर इन्फॉर्मेशन इनटू द कंप्यूटर एंड फॉर द गिविंग कमांड। जो आप कमांड प्रोवाइड करते हैं, जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कंप्यूटर, वो कीबोर्ड का ही काम है। अब हम माउस की बात कर लेते हैं। माउस एक जो हमारा इनपुट डिवाइस है। अब इनपुट डिवाइस है जो भी हम इस पर क्लिक ऑन करते हैं, जो हमें सिस्टम को प्रोवाइड करने का काम है, वो माउस का काम है। उसके बाद जो हमें आउटपुट प्रोवाइड करता है वो हमारा मॉनिटर का काम है। अब यहाँ पे टच पैड की बात कर लेते हैं। टच पैड क्या है। एक प्रकार का एक सेंसिटिव मॉड्यूल सिस्टम होता है, जैसे आप राइट क्लिक ऑप्शन वगैरह करते हैं, इसलिए मैंने एक कंप्यूटर के पिक भी इंसर्ट कर दी यहाँ पे। अब CD रोम ड्राइव की बात कर लेते हैं। CD रोम ड्राइव क्या है, किस लिए यूज़ की जाती है। डी ड्राइव डेट प्लेस CD एंड रीड डाटा दैट हैज़ बीन स्टोरेज ऑन दी CD। जो भी डाटा स्टोरेज, आप CD में अपने डाटा को स्टोरेज कर सकते हैं आसानी से और उसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। CD का मतलब क्या होता है, कॉम्पैक्ट डिस्क होता है, स्टैंड फॉर टाइप ऑफ द ऑप्टिकल स्टोरेज। एक प्रकार का ऑप्टिकल स्टोरेज है, इसमें आप कुछ भी अपना स्टोर कर सकते हैं। अब फ्लॉपी डिस्क के बारे में बात कर लेते हैं। फ्लॉपी डिस्क क्या है। एक डिवाइस है जो रिमूवेबल फ्लॉपी होती है, जो हमें रीड एंड राइट करने का जो ऑप्शन देती है, वो हमारे फ्लॉपी डिस्क का ही काम होता है। अब हार्ड डिस्क की बात कर लेते हैं। हार्ड डिस्क क्या है। ये हमारे डाटा जो हम स्टोरेज करते हैं सिस्टम में, CD की तरह हार्ड डिस्क भी डाटा स्टोरेज का ही करने का हार्ड डिस्क का ही काम है। रैम की बात कर लेते हैं। रैम क्या है। रैम एक रैंडम एक्सेस मेमोरी है, जो कि कंप्यूटर की मेमोरी जिसे बोलते हैं, टेम्परेरी मेमोरी होती है। इसका वर्क मदरबोर्ड से CPU तक का ले जाने का, प्रोसेसिंग करने का काम हमारा मेमोरी का। वैसे मैंने डिफाइन भी कर दिया है, यहाँ से आप रीड भी कर सकते हैं आसानी से। अब दोस्तों, प्रिंटर की बात कर लेते हैं। प्रिंटर भी एक हमारा बहुत ही इफेक्टिव पार्ट है। मैं प्रिंटर के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। प्रिंटर ये है हमारा प्रिंटर। आउटपुट डिवाइस होती है। कोई भी सिस्टम से, जैसे आपको कोई फाइल वगैरह डॉक्यूमेंट्स है, इन्फॉर्मेशन गिवन आपको पेपर पे चाहिए, तो पेपर के लिए आप वहाँ से प्रिंट करेंगे। आपको प्रिंटर जो है, जो आप वहाँ से प्रिंट मारेंगे, वो सारा बाहर निकाल के आपको पेपर पे प्रोवाइड कर देगी।
बारकोड रीडर का क्या होता है, अब ऑफिस वगैरह में अगर आप काम करेंगे तो वहाँ पे कुछ आर्टिकल्स वगैरह होते हैं जिनमें बारकोड को रीड किया जा सकता है। आसानी से बारकोड के थ्रू आप अपने आर्टिकल को आसानी से मेंशन कर सकते हैं, या कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन जो बारकोड से ही रिलेटेड है आप उसको सिस्टम में प्रोवाइड कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं स्कैनर की। स्कैनर क्या करता है, एक डिवाइस है जो कि हमें पिक्चर्स जो भी हैं हमारी प्लेस करता है इनटू कंप्यूटर। कंप्यूटर को जो हमारी पिक्चर को प्लेस कराता है वो हम कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह को स्कैन कर सकते हैं, आसानी से कंप्यूटर में उसको प्रोवाइड कर सकते हैं स्कैनर के थ्रू। माइक्रोफोन की बात कर लेते हैं। माइक्रोफोन क्या है, अलाउ द यूजर द रिकॉर्ड साउंड एज द इनटू द देयर कंप्यूटर। जो हम माइक्रोफोन का जो काम होता है, जो साउंड जिसे हम बोल रहे हैं जो रिकॉर्ड हो रहा है, ये माइक्रोफोन का ही काम है। हम जो भी आपको बता रहे हैं माइक्रोफोन का यहाँ पे काम। स्पीकर क्या है, अब यूज द जनरेटर। अब स्पीकर जो आप हम रिकॉर्ड किया वो मेरा माइक्रो प्रोसेसर का काम था, अब जो आप सुन रहे हैं ये स्पीकर का काम, इसे हम स्पीकर बोलते हैं। अब साउंड कार्ड क्या होता है, साउंड कार्ड जो होता है सिस्टम में इन्वॉल्व होता है, एक टाइप का मदरबोर्ड होता है तो कनेक्टेड द स्पीकर एंड माइक्रोफोन टू दी कंप्यूटर। कंप्यूटर पे इंस्टॉल होता है। मॉडेम की बात कर लेते हैं जो आपको इंटरनेट कनेक्शन प्रोवाइड करता है। दी प्लेस वेयर द कंप्यूटर इज द कनेक्टेड टू द फोन लाइन, जो फोन लाइन से कनेक्ट होता है उसे मॉडेम बोलते हैं इंटरनेट कनेक्शन के लिए। अब बात कर लेते हैं नेटवर्क कार्ड की। नेटवर्क कार्ड जो एक प्रकार का मदरबोर्ड होता है, एक कार्ड होता है जो हमारे सिस्टम को नेट प्रोवाइड करता है, उसे नेटवर्क कार्ड बोलते हैं। अब बात कर लेते हैं सॉफ्टवेयर की। अब प्रोग्राम डेटा टेल द कंप्यूटर व्हाट डू इट प्रोवाइड एंड CPU विल बी नीड टू कैरी आउट। जो प्रोग्राम जैसे विंडोज़ हम यूज़ कर रहे हैं या हम कोई एप्लीकेशन यूज़ करेंगे तो उसे हम प्रोग्राम ही बोलते हैं। जो यूज़ करेंगे सॉफ्टवेयर ही बोलते हैं, प्रोग्राम को ही सॉफ्टवेयर बोला जाता है, जिसे हम महसूस कर सकते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं, उसे हम प्रोग्राम सॉफ्टवेयर बोलते हैं। अब DOS की बात कर लेते हैं, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर लेते हैं। दिस सॉफ्टवेयर कनेक्टेड द हार्डवेयर विद द प्रोग्राम यूजर वांट यूजर रन। आप इसमें कमांड बेस पे आप सिस्टम को यूज़ कर सकते हैं, इसे हम डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। मैंने एग्जांपल यहाँ पे भी दे दिया, आप देख सकते हैं। एग्जांपल मैंने MS-DOS का दे दिया है, ये आप डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम में इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं विंडोज़ की। विंडोज़ क्या है, विंडोज़ एक हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो हम यूज़ करते हैं, प्रोडक्ट बाय माइक्रोसॉफ्ट ने हमें दिया है, ठीक है। इधर प्रोवाइड ग्राफिक यूज़र इनका GUI ग्राफिक यूज़र इंटरफेस यूज ऑन द IBM एंड द कंप्यूटर। मोस्टली आप कंप्यूटर आजकल विंडोज़ ही यूज़ होते हैं, विंडोज़ से ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ होता है क्योंकि ये यूज़र फ्रेंडली आपके लिए यूज़ करने के लिए बहुत ही कंफर्टेबल है, बहुत आसानी से आप इसको यूज़ करते हैं। एग्जांपल मैंने आपको विंडोज़ को दे दिया, ये एग्जांपल मैंने प्रोवाइड कर दिया, ये देख लीजिए एग्जांपल। अब दोस्तों इस वीडियो से आपने ऐसे कई सारी जानकारियाँ हैं जो आपने रीड की होंगी, जो इन जानकारियों के बारे में आपने जाना है। अगर आपको दोस्तों कोई इशू आ रहा है तो आप प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में शेयर कर दीजिए। आपको अगर कोई अलग प्रकार का कोई सपोर्ट चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं आपके सपोर्ट के लिए मैं उसके लिए कोई ना कोई हल निकाल कर दूँगा। अगर दोस्तों आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।